हेलो फ्रेंड्स, एडवांस मोबाइल सॉल्यूशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हमारे पास आया एक सैमसंग का M02S फोन, जिसका मॉडल नंबर है, मैं दिखाऊंगा आपको का जो मॉडल नंबर है वो M02S और सैमसंग का जो कोड होता है इसका M025 है। तो इस पे दिक्कत है, इस पे जो है रिंगर का जो साउंड है वो भी प्रॉपर नहीं आता है और देख सकते हैं बहुत स्लो साउंड है। रिंगटोन पे दिखाना चाहूंगा आपको, साउंड बहुत स्लो है, कम है और इसमें जो एयर स्पीकर है उसमें बिल्कुल ही साउंड नहीं आता है। तो इस पर काफी काम हो चुका है ऑलरेडी, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें जो है ऑडियो आईसी नहीं है, इसका जो ऑडियो सेक्शन है पावर आईसी में इनबिल्ड है। तो इस पे देख सकते हैं पावर आईसी चेंज हो चुका है। तो जिस मैकेनिक भाई ने मुझे दिया है वो ऑलरेडी इसका पावर आईसी चेंज कर चुके हैं। तो मुझे डाउट था, तो मुझे भी डाउट था पावर आईसी पे, तो मैंने भी एक्चुअली इस पावर आईसी को चेंज करके देखा है, तो फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। उसके बाद हमने काफी कोशिश किया चेक करने के लिए, प्रॉब्लम तो हमें मिल चुका है। तो हम आपको दिखाएंगे चेक करके कि इसमें प्रॉब्लम है कहाँ पे। तो जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इस पे जो है देख सकते हैं फ्रेंड्स, कीपैड टोन जो होता है वो बिल्कुल नहीं है। तो ऐसे भी आप चेक कर सकते हैं, स्पीकर कीपैड टोन अगर आपका ऑन है तो स्पीकर के साथ कनेक्ट रहता है। ये आप कीपैड टाइप करेंगे तो यहाँ साउंड आ गया तो समझ लीजिए आपका स्पीकर ओके है। तो चलिए इसे स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। मैं इसको दिखाना चाहूंगा, मदरबोर्ड को बाहर निकालते हैं। देखते हैं ये प्रॉब्लम कहाँ से है। तो मदरबोर्ड हमने बाहर निकाल लिया है और मैं मल्टीमीटर को आपको दिखाना चाहूंगा इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम कहाँ से है। मल्टीमीटर डायोड मोड पे है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस पर जो है मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ पे स्पीकर टिप्स पे हम GR अगर ले तो देखिए यहाँ पे प्रॉपर GR आ रहा है और दूसरी साइड चेक करें तो यहाँ भी बिल्कुल GR आ रहा है। तो इसे अगर आप शॉर्टिंग के लिए हम अगर चेक करें तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस पे कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, प्रॉप को हमने रिवर्स वाइज फॉरवर्ड वाइज चेक किया, फिर भी इसमें कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। तो हम एक बार इसका लाइन चेक करेंगे, जो कि ये लाइन पावर आईसी तक प्रॉपर कनेक्टेड है, इस कैपेसिटर पे आता है इस पे और ये लाइन जो है यहाँ से डायरेक्ट पावर आईसी के अंदर गया है। तो हम एक बार VPS लाइन चेक करेंगे। देख सकते हैं VPS पे भी GR आ रहा है, क्योंकि अगर वोल्टेज मिस हो तो भी ये प्रॉब्लम आ सकता है फोन पे।
तो चलिए एक बार इसका वोल्टेज चेक करते हैं। तो इसका तो स्कीमेटिक है नहीं, तो मैंने किसी दूसरे फोन पे इसका स्कीमेटिक, किसी दूसरे फोन से, एमआई के फोन से इसका स्कीमेटिक मैच किया, मतलब पावर आईसी मैच करके मैंने निकाला। तो इस पे मुझे एक जगह प्रॉब्लम मिला कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, जो स्पीकर का लाइन है वो ये रहा, पावर आईसी के 93 और 94 नंबर पिन पे गया है। उसके बाद हम अगर इसका वोल्टेज चेक करें तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका वोल्टेज जो है 3 जगहों पे जाता है। अगर यहाँ से कहीं भी वोल्टेज मिसिंग हो या फिर ड्रॉप हो तो स्पीकर काम नहीं करेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, पावर आईसी के 107 नंबर वोल पे वीडीडी स्पीकर पीए और 177 नंबर पे वीरेज बूस्ट और 176 पे VSW बूस्ट और 162 पे बूस्ट SNS। तो ये फ्रेंड्स, ये बीपीएस पावर वोल्टेज है। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, बीपीएस पावर वोल्टेज है। इस पे एक कैप लगा है 2.2 UF का। तो हम इसे फ्रेंड्स बिटमैप पे चेक करेंगे, इसका बिटमैप अवेलेबल है। तो देखिए मैंने पावर आईसी को मैं दिखाऊंगा, ये 107 नंबर का बॉल है। तो मैंने यहाँ पे, एक मिनट में यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। ये पावर आईसी के पास जो कैप है, ये 4 कैप पे दिखा रहा है कि ये लाइन ऐसी है और इन पे मतलब बराबर वोल्टेज आना चाहिए। लेकिन मैंने चेक किया तो यहाँ पे बीपीएस वोल्टेज आ रहा है और इन तीनों कैपों पे 1.8 वोल्टेज आ रहा है, जो कि मुझे लगा कि इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए इसे रिपेयर करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं कैमरा को फिर से सेट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मदरबोर्ड को हमने फोन पे लगा लिया है, तो अब इसे ऑन करेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, फोन हमारा ऑन हो चुका है। तो चलिए इसे अनलॉक करते हैं। अनलॉक करने के बाद हम वोल्टेज चेक करेंगे। स्पीकर निकल गया है। तो मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ वोल्टेज। तो फ्रेंड्स हमारा कैप जो था, ये वाला कैप था, तो यहाँ पे सॉरी मल्टीमीटर को वोल्टेज मोड पे सेट कर ले। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो है बीपीएस वोल्टेज आ रहा है, और यहाँ पे अगर हम चेक करें इन कैपों पे तो मैं दिखाऊंगा आपको। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है 1.8 या 2.0 ऐसे वोल्टेज आ रहे हैं,
जो कि बिल्कुल सही नहीं है। तो ये भी कैप था फ्रेंड्स। तो इस पे अगर चेक करें, देखिए यहाँ पे 1.8 1.9 ऐसे वोल्टेज आ रहा है, और ये लाइन यहाँ भी गया था, तो यहाँ भी देखिए 1.8 1.9 वोल्टेज आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये कैप जो है, ये कैप और ये कैप, और यहाँ पे जो कैप, यहाँ एक्चुअली एनसी है कैप, और एक ये कैप है। तो इस पे मतलब चारों कैपों पे वीपीएस वोल्टेज ही आना चाहिए। तो ये एक्चुअली पावर आईसी के अंदर से ही वीपीएस वोल्टेज जनरेट होता है, मतलब ऑडियो के लिए। तो यहाँ पे वोल्टेज जो है ड्रॉप हो रहा है। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको मैं एक बार चालू दिखाऊंगा आपको। तो मल्टीमीटर को मैं थोड़ा साइड में रखता हूँ। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ एक जंपर करेंगे, और मैं फोन को ऑफ कर लेता हूँ। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैं दिखाऊंगा आपको थोड़ा सा जूम करिए। तो फ्रेंड्स हम यहाँ ज्यादा मोटा जंपर यूज नहीं करेंगे, बिल्कुल बारीक जंपर यूज करेंगे, क्योंकि अगर पावर आईसी में प्रॉब्लम होगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं, मैं यहाँ पे जंपर कर रहा हूँ, और तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने जंपर कर लिया है। तो उसके बाद चलिए हम फोन को ऑन करते हैं। मैं थोड़ा जूम आउट कर लूंगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, फोन ऑन हो रहा है, तब तक हम इससे इसका जो कवर है, लेकिन पहले मैं आपको वोल्टेज चेक कराता हूँ, उसके बाद हम फोन को फिटिंग करेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है वीपीएस वोल्टेज आ रहा था, और इस कैप पे नहीं था, तो यहाँ भी आ चुका है, और यहाँ भी आ चुका है, और यहाँ पे मैंने दिखाया था आपको, देखिए यहाँ भी वीपीएस वोल्टेज आ चुका है। तो हम चलिए फोन को पैक करते हैं, उसके बाद चेक करेंगे कि प्रॉब्लम हमारा सॉल्व होता है कि नहीं। तो हम सिम लगाएंगे। लाइट को थोड़ा कम करेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, नेटवर्क आ चुका है, तो हम फोन को अनलॉक करेंगे। देखिए फ्रेंड, साउंड जो है प्रॉपर आ चुका है, और मैं आपको कीपैड पे भी टाइप करके दिखाना चाहूंगा।
देखिए फ्रेंड, तो यहाँ पर जो है साउंड आ चुका है। अब हम स्पीकर चेक करेंगे, तो हम 198 पे डायल करेंगे और देखिए फ्रेंड्स, इस पर जो है प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए 1 दबाएं। नई सेवाएं खरीदने बिल्कुल आ और चुका है। ऑनलाइन केवाईसी से जुड़ी जानकारी 2 दबाएं। और हम इसका जो ऑडियो चेक कराते हैं फ्रेंड्स, तो हम सेटिंग में जाएंगे और साउंड पे, वॉल्यूम पे, देखिए फ्रेंड्स अभी कितना साउंड है। देखिए फ्रेंड्स साउंड कितना आ गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जब भी हम कोई सोल्यूशन वाला वीडियो अपलोड करें आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।